आज हम बात कर रहे हैं ग्रीन कट्स के ऊपर MI मेडिसिन इंफॉर्मेशन A to Z चैनल पे। आज हम बात करेगा एक ग्रीन कट्स के ऊपर। ग्रीन कट्स ये हो गया आपका 100 ml का बोतल। इसको बोलते हैं एंटी एलर्जिक नॉन नार्कोटिक कफ सुप्रेसेंट। ये बहुत अच्छा क्वालिटी का मेडिसिन है। इसका प्राइस है 126 रुपीज़। यह मतलब हो गया आप लोगों का खांसी का दवा। खांसी एंटी एलर्जिक मतलब ऐसा कोई 2-3 प्रकार का खांसी होता है। कोई खांसी होने से जो कफ होता है वो बाहर नहीं निकलता है, खुजली होता है। तो ये खांसी होने से आपका ये मेडिसिन दिया जाता है। ये ठंडा के मौसम में तो बहुत आदमी का ऐसा प्रॉब्लम दिखा जाता है। तो ये मेडिसिन यूज़ कर सकते हैं आप लोग। और इसको यूज़ करने से पहले एक बार ज़रूर डॉक्टर की सलाह लेके यूज़ करें। अपना मर्जी से मत यूज़ करें। और इधर डोजेस की बात बोले तो 1 टीस्पून 5 ml 3 to 4 टाइम ए डे। एक दिन में बच्चे के लिए मतलब बड़ा आदमी के लिए एक दिन में 3 से 4 बार 5 ml करके खाना है। तो ये अंदर वाला बोतल भी आपको दिखा देते हैं हम। अंदर में ऐसा रहता है। बहुत अच्छा है, आप लोग भी यूज़ कर सकते हैं। अगर मेरा वीडियो को अच्छा लगे तो लाइक कमेंट शेयर ज़रूर करना।